আমি মৌবনী সরকার আর আমি ইন্ডি রয়্যালে চলে এসেছি। এখানে আজকে মিস মিসেস ইন্ডিয়া 2024 এর প্রতিযোগিতা চলছে। এখানে প্রত্যেকটি পার্টিসিপেন্ট এত সুন্দরভাবে নিজেকে রিপ্রেজেন্ট করছে এবং সেফ প্ল্যানেট যেটা ওনাদের থিম, যে আমরা সুন্দরী প্রতিযোগিতাতে তো আছি বটে, কিন্তু আমরা এমন কিছু করব যেখান থেকে মানুষের জীবনটা ছুঁয়ে যাবে, পৃথিবীটা আরও সুন্দর হয়ে উঠবে। এই পারপাসটাকে আমি ফুললি সাপোর্ট করি। সো উইশ ইউ অল দ্য বেস্ট। আর এখানে যারা যারা জিতবে না, তাদেরও কিন্তু অনেক কাজ করার আছে, তাই কাজে বিশ্বাসী হন আর চারিদিকে সৌন্দর্য স্প্রেড করতে থাকুন। লেট দেয়ার বি ম্যাজিক অল অ্যারাউন্ড। जी, रॉली ने जो ये इंडी रॉयल मिसेज एंड मिस इंडिया ऑर्गेनाइज किया है, तो मैं इनको हार्दिक शुभेच्छा देना चाहूँगी, क्योंकि ये बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म क्रिएट किया है। इससे जो मैरिड महिला है, जो मिस है, उनको एक प्लेटफॉर्म मिलता है कि वो हम उनका जो टैलेंट है वो दिखा पाए।
luckily for me, after I came back as Mrs. World, things changed. And today, if you see, a lot of beauty pageants are happening, including my own, which I launched this year. So this is, you know, it's a great move or great platform for married women, because sometimes they forget, you know, their identity, because they're a wife, they're a mother, they become very busy with their profession. So these kind of pageants give them that sense of self ke haan, we can also do something like this and showcase our talent. Bahut acha, nav varsh ke liye shubhkamnaye sabke liye. मैं पहले बोलना चाहता हूँ कि कोई भी कंटेस्टेंट या कोई भी फंक्शन में या कोई भी कंपटीशन जीतना इज़ नॉट अ बिग थिंग. द बेस्ट पार्ट इज़ द पार्टिसिपेट, और उसके लिए अपने आप को तैयार करना और उसके लिए आगे जाना. तो अपने आप अंदर ये कॉन्फिडेंस लाना कि हाँ, मैं भी कर सकती हूँ, ये कोई इम्पॉसिबल चीज़ ना है. तो सबके लिए, हम जानते हैं आज नारी बहुत सारे जगह पर बहुत निपीड़ित भी है, बहुत सारे सोशल डिस्क्रिमिनेशन भी है, मगर अपने आप को ये सोचना चाहिए कि हम भी कर सकते हैं. कहीं ना कहीं हमारे अंदर भी वो फायर मौजूद है. अगर हम चाहे, हम भी देवी दुर्गा बन सकते हैं. देवी दुर्गा सब नारी के अंदर है, बस ये उनके ऊपर है कि वो उनको कैसे करके लेके आए हर एक फील्ड में जहाँ वो काम करती है. दैट्स इट. डॉक्टर अरिंदम रथ, अपोलो फर्टिलिटी, कोलकाता. बहुत ही अच्छा प्रोग्राम चल रहा, मिस मिसेस इंडिया 2024 इंडी रॉयल. आई एम वेरी ऑनर्ड टू बी हियर, एंड वी हैव सीन द पार्टिसिपेंट्स. ये इतना अच्छा क्वालिटी है, एंड सबसे इंस्पायरिंग है, सब एज में, जितना एज में लोग ये सब कर रहा है, मॉडलिंग में आ रहा है, अपने आप को रिप्रेजेंट कर रहा है. और ये फर्स्ट राउंड में हमने जो आपका क्रिएटिविटी देखा है, दैट इज़ रियली अमेजिंग. थैंक यू सो मच सर. जो अभी शांतनु सर ने कहा वो इट इज़ एडिंग अप, बिकॉज ये सारी ड्रेसेस जो इंडी रॉयल की हैं, जो कॉन्सेप्ट है, थीम है, वो सारी इकारा ने डिज़ाइन की हैं. हाँ, इट्स ऑल क्रिएटिव आइडिया बिहाइंड दैट इज़ फ्रॉम माय कंपनी इकारा. सो थैंक यू सो मच. हाँ, एग्जैक्टली, बिल्कुल बिल्कुल. तो बहुत ही अच्छा लगा, ये प्लेटफॉर्म बहुत अच्छा है, बहुत इंस्पायरिंग है, इट इज़ फॉर एवरी एज वेमेन. मेरा नाम सुप्रिया पांडे. थैंक यू सो मच सर. প্রথমত ভীষণ আমি আপ্লুত, প্রথমবার ইন্ডি লয়ালের সাথে আমার অ্যাসোসিয়েশন হওয়া, এবং আমি ভেরি থ্যাঙ্কফুল নীতু এবং রলিজি দুজনকেই আমাকে এখানে আমন্ত্রিত করার জন্য. অ্যাজ এ জুরি এখানে এসে ভীষণ ভালো লাগছে, এত প্রতিভা, এত সুন্দর প্রতিভাদের মাঝে যে তারা নিজেদের ক্রিয়েটিভিটি, নিজেদের পোশাক, নিজেদের বিভিন্ন ধরনের ট্যালেন্টকে এভাবে তুলে ধরেছে, এবং বিভিন্ন স্টেট থেকে তারা এখানে এসেছে, এটা দেখে আরও ভীষণ ভালো লাগছে. আমি হচ্ছি রায়কিশোরী কালেকশন ব্র্যান্ডের ওনার শ্যামসুন্দর বসু. ওয়েল, ভেরি গুড কোয়েশ্চনস, অ্যান্ড আই এম রিয়েলি হ্যাপি অ্যান্ড গ্রেটফুল. মাই সেলফ তনিষা মজুমদার, আমরা তনিষা মজুমদার, আমি কলকাতা থেকে রিপ্রেজেন্ট করছি ইন্ডিয়া, মিস ইন্ডিয়া কন্টেস্ট. ওয়েল, ইন্ডি রয়্যাল প্ল্যাটফর্মটা হচ্ছে প্রচণ্ড রয়্যাল প্ল্যাটফর্ম. যেরকম এটার নামে ইন্ডি রয়্যাল, সেরকম আমাদের প্ল্যাটফর্ম আপনারা দেখতেই পাচ্ছেন. ফ্রম দ্য ডে ওয়ান টু টিল নাও, we are the queens, we are treated the queens, so now we can really say yes, we are the queens. मुझे सीरियसली सच बताऊँ तो हर बार मैं जब आती हूँ तो एक बहुत एनर्जी और बहुत एंथुसियाज्म के साथ आती हूँ, और इतना प्यार, इतना प्रमोशन मुझे यहाँ से कलकत्ता से मिलता है, इट्स रियली, यू नो, मैं कभी भूल नहीं पाती. पूरे साल में एक बार ये इवेंट होता है, एंड वी कम ऑल द वे फ्रॉम दिल्ली, एंड वी हैव अ कोर टीम हु वर्क डे एंड आउट टू मेक दिस इवेंट अ ग्रैंड सक्सेस. सो दैट्स अ इवेंट, यू नो, इट्स अ ह्यूज इवेंट, और हमें कोलकाता से बहुत सपोर्ट मिला है, बिकॉज द गर्ल्स हु आर वेरी योर पार्टिसिपेंट, दे आर सो एनर्जेटिक, दे आर सो कॉन्फिडेंट, दे रियली वॉन्ट टू डू समथिंग इन देयर ओन लाइफ, बिकॉज इट्स अ रियली अमेजिंग फॉर ऑल ऑफ अस, बिकॉज कोलकाता इज गिविंग अस, इन्वाइटिंग अस टू शोकेस द टैलेंट ऑफ द वर्ल्ड, टू शोकेस द टैलेंट ऑफ इंडिया, बिकॉज यहाँ पे सिर्फ इंडियन वुमेन, यहाँ की सिर्फ कोलकाता की नहीं है, इसके अलावा वी डू हैव अराउंड 20 to 25 कंटेस्टेंट फ्रॉम द डिफरेंट पार्ट ऑफ द इंडिया, सम फ्रॉम द बिहार, फ्रॉम गाजियाबाद, फ्रॉम फरीदाबाद, फ्रॉम इंडिया. सो वी, दैट्स रीजन वी वॉन्ट टू बिल्ट अप अ डेस्टिनेशन ऑफ पेजेंट्री एंड द ब्यूटी. कोलकाता इज इमर्जिंग एज दिस, सो वी वॉन्ट टू इमर्ज एज अ कोलकाता, वी वुड लाइक टू, यू नो, एज अ कोलकाता को हम ऐसे इमर्ज कराना चाहते हैं, सो दैट एवरी वुमेन शुड थिंक येस, कोलकाता इज अ प्लेस ऑफ ब्यूटी, कल्चर एंड द वैल्यूज ऑफ इंडिया. माई नेम इज शोमा बैनर्जी, एंड वी हैव बीन एसोसिएटेड विद इंडी रॉयल फॉर लास्ट 3 सीजन. सो यू वुड आस्क मी, बींग अ आई टी कंपनी, वाई आर यू एसोसिएटेड विद अ कंपनी हु डजन कम इन टू दैट सेम स्किल सेट. सो एज रोली इज सेइंग दैट इट इज़ नॉट ओनली अ पेजेंट, it is also an opportunity for all the women who cannot bring that opportunity to their life by themselves.